नमस्कार अर्गस अपडेट को स्वागत करछमई प्रथमे हेडलाइंस राउरकेला एनआईटी समावर्तन उत्सव में जोगदे राष्ट्रपति ओडिशार संस्कृति ऐतिह्य को कले प्रशंसा अपराह आईजीएच सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल करेंगे उद्घाटन बहु वाद विवाद पर फिटिला बाट ब्रह्मपुर मां बुढ़ी ठाकुराणी यात्रा को अनुमति सूचना देले बीएमसी कमिशनर अनुमति मिलवा पर भक्तों महल में खुशी अरुण साहू का पिछा छाड़ुनी विवाद लक्ष्मी प्रसाद पंचायत उन्नतिमूलक कार्य बाधा सृष्टि करुछंती मंत्री परी मामलें प्रतिशोध पारायण हो अनैतिक कार्य करुथिबा अभियोग आणिले सरपंच देश में संगीन होबारे लागिछि कोरोना संक्रमण गत 24 घंटा रे 43,846 नुआ संक्रमित चिन्हट सेपटे 197 जन मुंड नेलाणी महामारी राजधानी रे पुणि लज्जा थाना परिसर रे महिला को दुष्कर्म अभियोग पुलिस गुहारी न सुनिबारु कमिशनर को द्वारस्थ हेले पीड़िता फेब्रुआरी मास रे घटना घटिथिबा सूचना शेषरे आखि बुझिला ओडिशार प्रथम ओडिशी नृत्यांगना ओडिशी नृत्य गुरु स्वर्गत केलचरण महापात्र पत्नी लक्ष्मीप्रिया महापात्र परलोक ट्वीट कर शोक प्रकाश कले मुख्यमंत्री और केन्द्रमंत्री धर्मेन्द्र प्रधान एथर संपूर्ण खबर एनआईटी समावर्तन उत्सव में जोगदे राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद निज अभिभाषण में ओडिशार खूब प्रशंसा कर राष्ट्रपति से कहते कोणार्क कला और विज्ञान अद्भुत मिश्रण ओडिशार संस्कृति और इतिहास समृद्ध स्वाधीनता क्षेत्र में ओडिशार बड़ भूमिका रही छात्र छात्री को उत्तम भविष्य परामर्श दे राष्ट्रपति से कहते निजर सफलता को वास्तुवादी चिंताधारा देखनी जहां तुमको भल लगुच क्षेत्र में क्यारिययर कर समाज प्रति एनआईटी छात्र छात्री बड़ अवदान रही राष्ट्रपति कहते सेपरि एनआईटी समावर्तन उत्सव में छात्र छात्री को डक्टरेट सम्मान प्रदान कर शिल्प क्षेत्र में कुमार मंगलम बिर्ला को डक्टरेट प्रदान बेले साहित्यपी सीताकांत महापात्र डक्टरेट प्रदान सेपरि भारतीय प्रशासनिक क्षेत्र में प्रमोद मिश्र को डक्टरेट प्रदान This area of today's Odisha has been immensely rich in history and culture. It has been the cradle of scientific approach since early times. Built about 800 years ago, the Sun Temple at Konark is an example of perfect blend of art and science. I am looking forward to my visit to the temple tomorrow. It is listed among UNESCO's World Heritage Sites in India. Odisha is associated with the rebuilding of a nation after independence. It was here in Raurkela that one of my illustrious predecessors, Dr. Rajendra Prasad, the first president of India, dedicated to the nation the first blast furnace of a large steel plant in India. As one of the first industrial urban centers in India, the city has kept pace with modernization. As the second largest government-run technology institute in eastern India, NIT Raurkela has made significant contribution to the field of engineering and technology. What are the values and principles you stand for? What is the kind of career you want to pursue? By far the most important point of introspection is what kind of person you want to become. I am sure everyone wants to be a good citizen, a citizen who always keeps the interest of the country uppermost in his mind. I would suggest that throughout your life you should always look at the famous talisman of Mahatma Gandhi. I quote, "Recall the face of the poorest and the weakest man or woman whom you may have seen and ask yourself if the step you contemplate is going to be of any use to her. Will she gain anything by it? Will it restore her to a control over her own life and destiny?" Unquote. I advise you to never judge your success only in terms of material gains. You don't have to limit yourself by the pressures of conventional notions of success and societal pressures.
you need to figure out what you really want to do in your life. Choose to do what gives you satisfaction and meaningfulness. Do what takes you closer to your aspirations. Do what makes your families proud of you. Plan for yourself a fruitful and productive path ahead. तेबे अधिक सूचना पई हम सहित तो वर्तमान सीधासलख जोड़ी होती आम राउरकेला प्रतिनिधि अमिय जोड़ी होती अमिय किसी समय पूर्वर बा एनआईटी समावर्तन उत्सव में राष्ट्रपति जोग देते वर्तमान कार्यसूची कौन रही अपराह्न कौन रही आम देखा जामें जो दीर्घ दिन जो प्रतीक्षा थी आम महामहिम राष्ट्रपति राउरकेला गस्तर आसवे और राउरकेलावासी को उद्बोधन देवे से प्रतीक्षार अंत घटी आज राष्ट्रपति स्वतंत्र विमान जुगे भुवनेश्वर विमानबंदर बाहरी राउरकेला झारसुगुड़ा विमानबंदर अवतरण करते स्वतंतंत्र विमान जुगे राउरकेलें आसी राउरकेला एयरपोर्ट में पहुंची थे सेठ स्वागत जनई पछटी निया एनआईटी समावर्तन उत्सव में से एनआईटी समावर्तन उत्सव में जोगदे तीन जन को डॉक्टरेट प्रदान करते जेभली भाव आम कह शिल्प क्षेत्र में कुमार मंगनम बिल्ला को साहित्य क्षेत्र में सीताकांत महापात्र भारतीय प्रशासनिक क्षेत्र में प्रमोद मिश्र को तेज एनआईटी को नहीं से भूरी भूरी प्रशंसा करते सब गुरुत्वपूर्ण कथा हूँ भाषण से कोणार्क जो सूर्य मंदिर शिल्प आ विज्ञान जो मिश्रण बोली आसंता का से कोणार्क गस्तर जाऊवा बोली अत्यंत खुशी अच्छा कही तेज ओडार से विभिन्न कथा को ध्यान देते खासकर राउरकेला एनआईटर जो पांचोटी गाँव को एडप्ट कर एनआईटी आ पा जो शिक्षा प्रदान करुच्ची अत्याधुनिक शिक्षा से एनआईटी को धन्यवाद जनई डॉक्टर राजेन्द्र प्रसाद को कृतज्ञता जनई प्रथम भारत प्रथम ब्लास्ट फर्निस को से आसी ये उद्घाटन करथिबारु तबे या परे से राउरकेला हाउस जाते राउरकेला हाउस विश्राम व्यवस्था थी एवं से राउरकेला हाउस विश्राम करुँचे जहाँ आम पाखे सूचना अच्छी कड़ा सुरक्षा बल भितर यापर तीन टे आसी पहुँचे आईजीएच परिसर में जोटि सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल को से लोकार्पण करेंगे जोटा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी राउरकेलावासी को भेटी देते तेज अत्याधुनिक चिकित्सा क्षेत्र में राउरकेलावासी को यह संपूर्ण सुविधा सुजोग अति सुलभ मूल्य सरकारी चिकित्सा जोगाई देव जहाँ को नहीं राउरकेलावासी अत्यंत खुशी अच्छा मात्र आउ कई समय अपेक्षा राष्ट्रपति आसी लोकार्पण करेंगे आईजीएच सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल को आम अच्छू एवं से आप सीधासल दृश्य देखापी मुझे चाहिए जो आईजीएच रे हूँ से सुपर स्पेशलिस्ट बिल्डिंग जो जहाँ को आ कि समय परे राष्ट्रपति लोकार्पण करेंगे राउरकेलावासी उद्देश्य रे देश उद्देश्य रे सी हूँ से बिल्डिंग ये देखिपड़े कि भाव में निरवता छाई जा सुरक्षा जो कड़ाकड़ी कर दी संपूर्ण रास्ता खाली आउ परिसर भीतर क्या प्रवेश करने को दिहना जी लोक लिमिटेसन जहाँ रही जहाँ प्रोटोकल रही प्रोटोकल राष्ट्रपति टारगेट आसी पहुँचा बेले आ प्रथम जिते गेट एंट्री करेंगे गेट्रु से उद्घाटन करेंगे लोकार्पण करेंगे हॉस्पिटल को जाति उद्देश्य रे या परे से विभिन्न स्थान हॉस्पिटल विभिन्न स्थान परिदर्शन करेंगे हॉल रे समस्त सहित मिसीबे जहाँ प्रोटोकॉल रही कि लिमिटेशन रही लोकों सहित सहित उपस्थित रे राज्यपाल प्रोफेसर गणेशी लाल स्टील मिनिस्टर केन्द्रमंत्री धर्मेन्द्र प्रधान सहित उपस्थित रे राज्य स्वास्थ्य मंत्री नव दास सहित उपस्थित रही सांसद जुएल ओराम तथा अन्य जो विशिष्ट बड़ बड़ पदाधिकारी मैंने रही सेमाने उपस्थित रहिबे लोकार्पण परे ते पुणी बाहरी जिबे राउरकेला विमानबंदर अभिमुखे या परे से पुणी झारसुगुड़ा दे पहुँचे भुवनेश्वर विमानबंदर पहुँचे तो आम सहित अच्छा सीधासल जोड़ी राज्य प्रवक्ता जे बीजेपी मुखपात्र धीरेन सेनापति प्रतिक्रिया ना तो कौन कहे जो दीर्घ दिन प्रतीक्षा थी आज अंत होगा जाऊँगी आईजीएच सुपर स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल जाति उद्देश्य लोकार्पण हम कौन सब सुविधा सुजोग पाइबे लोके आज राउरकेला उत्सव मुखर मान्य प्रधानमंत्री 1 अप्रैल 2015 जो घोषणा करते सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल आज तार लोकार्पण होगा जाऊँगी मान्य प्रधानमंत्री की धन्यवाद आज राउरकेलावासी आज दिन 11टा बेले महामहिम राष्ट्रपति को स्वागत कले एनआईटी कार्यक्रम सरला वर्तमान अपेक्षा आम सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल जो समस्या आमर थिला कार्डियोलोजी न्यूरोलोजी एवं नेफ्रोलोजी से हॉस्पिटल आज ये खोल तेणु समस्ते आम अपेक्षा करूँ आज लोकार्पण हम आ किसी समय पर तेणु राउरकेला गोटे फूल भली सजाई राउरकेला स्टील प्लांट अथॉरिटी राउरकेला समस्त स्टाफ जो मैंने काम लगी विशेषकर आम स्टील मिनिस्टर ये धर्मेन्द्र प्रधान जी और जुएल ओराम जी समस्त विधायक
महामहिम राष्ट्रपति सहित अच्छा कार्यक्रम आ कि समय पर आरंभ हम आम समस्त अपेक्षा करूँ समस्त कार्यकर्ता पार्टी सोशल ऑर्गेनाइजेशन समस्त राउरकेलावासी आज अपेक्षा करो मैंने मीडिया देखुं कौ मैंने फिल्ड में अच्छा जो मैंने सहित हल्रे भी कार्यक्रम में सामिल हे तेणु राउरकेला आगामी दिन में गोटे स्वास्थ्य क्षेत्र में माइल खुंट भाव जाऊँगी गोटे हब्रे परिणत हो जदि राउरकेला एभली स्थित हुए ये गोटे आदिवासी अधिसूचित जिला सहित पश्चिम ओडिशा रे हेल्थ रो जो समस्या थिला ये जो तीनोटी ट्रीटमेंट पे कहतलु ता पूरा हला बहुत बहुत धन्यवाद महामहिम राष्ट्रपति को आम स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया एठिकार मैनेजमेंट को एठिकार स्टाफ मानक समस्त धन्यवाद दौची तेणु आगामी दिन में ये डाक्तरखाना बहु आम तो डाक्तरखाना भल चलू बोली कहून कहीं रोगी न बढ़तु किंतु ये जो जो समस्या आम एला पश्चिम ओडिशा विशेषकर आम भुवनेश्वर जी पड़ा तीनटा रोग कार्डियोलोजी न्यूरोलोजी और नेफ्रोलोजी आम समस्ते ये ट्रीटमेंट हो पारू पाख राज्य छत्तीसगढ़ हो आपणकर छत्तीसगढ़ हो कि झारखंड हो पाख अंचल पश्चिम ओडिशार जो जो आदिवासी अधिसूचित अंचल बहुत गरीब ये अच्छी आदिवासी भाई भौनी माने मध्ये ट्रीटमेंट हो पारे से ही अपेक्षार रहिलु बहुत बहुत धन्यवाद माननीय प्रधानमंत्री और माननीय महामहिम राष्ट्रपति की स्वागत और धन्यवाद निश्चित भाव अनेक लोक उपकृत हे आम सहित अच्छा वरिष्ठ सदस्य बीजेपी तो अनिल बालाजी तो आपड़ देखुं मुझे बहुत लोगों प्रतिक्रिया नौ कि जो स्वास्थ्य समस्या खास कर राष्ट्रपति जो कार्यक्रम था जो नहीं राउरकेला जी मैंने उत्सव मुखर था कि राष्ट्रपति कार्यक्रम भितर सब गुरुत्वपूर्ण कार्यक्रम था आईजीएच सुपर स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल लोकार्पण तेज एक नहीं मुझे देखुली अनेक लोक प्रधानमंत्री और खास करके धर्मेन्द्र प्रधान को भूरी भूरी प्रशंसा कर स्वास्थ्य क्षेत्र में ये केते आग को जीव हॉस्पिटल निश्चित भाव आज राउरकेलावासी समग्र सुंदरगढ़वासी खुशी अच्छा अपेक्षार अच्छू समस्ते जे महामहिम राष्ट्रपति लोकार्पण करे आज सबुठ विशेषत्व धन्यवाद देवी आमर यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को तत्सहित केंद्र मंत्री आमर इस्पात मंत्री गैस मंत्री धर्मेंद्र प्रधान जुएल राम को जे आदिवासी बौड़ अंचल लोक उपयुक्त चिकित्सा पा नजी से जिनस को उपस्थापना कर सुविधा जोगाई जो कि आमर आदिवासी बौड़ अंचल लोके बाहर को जाते चिकित्सापी आज निज अंचल चिकित्सा हो लाभवान हे एवं उपयुक्त सुलभ मूल्य से चिकित्सित हो पारे निश्चित भाव शुणुले कि भाव में प्रतिक्रिया दौले यही हूँ से हस्पिटा आ कि समय पर जो आसी पहुँचे राष्ट्रपति महामहिम राष्ट्रपति आ लोकार्पण करेंगे राउरकेलावासी उद्देश्य सुंदरगढ़ उद्देश्य आति उद्देश्य जोटि की अनेक लोक सुविधा सुजोग पारे उत्तम स्वास्थ्य सेवा पाई निश्चित भाव में अमेय बर्तमान राउरकेल स्वास्थ्य उपर एक सुंदर माइल खुंट गढ़ जाऊँ कारण स्वास्थ्य क्षेत्र में राउरकेला किसी उन्नति कर समस्या थी न्यूरोलॉजी कार्डियोलॉजी या उपरे मध्य गुरुत्व दिया जाए सही ठारे ही लोक माने ट्रीटमेंट पाई बहुत बहुत धन्यवाद अमे आपणकर समस्त सूचना एवं आलोचना पे राष्ट्रपति गस्त को नहीं आज पुरी रे अतिरिक्त डीजी जसवंत जेठवा सुरक्षा व्यवस्थार जांच करकेड रिहर्सल करा बेले श्रीमंदिर रे सुरक्षा व्यवस्थार समीक्षा करते अतिरिक्त डीजी से ही समय केन्द्रांचल डीआईजी जयनारायण पंकज और एसपी कनवर विशाल सिंह दर्शन व्यवस्था को अनुधान करते जो सेवायत राष्ट्रपति गस्त समय उपस्थित रहिबे सेमानक सह आलोचना करते 40 प्लाटून पुलिस फोर्स समेत 250 पुलिस अधिकारी और 13 जन वरिष्ठ पुलिस अधिकारी सुरक्षा दायित्व में रहिबे बोली अतिरिक्त डीजी कहते चालू अच्छे हेलीपैड रो सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स मंदिर रो एंटायर रो सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स मंदिर भीतर मंदिर रो पेरिमीटर स्ट्रॉन्ग सिक्योरिटी डिप्लॉयमेंट कराई ता छड़ा रूट लाइनिंग रे आउ विभिन्न संवेदनशील जगार आमर सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स कराई या छड़ा कोणार्क रे सिमिलर अरेंजमेंट कराई जो कि प्रेसिडेंट रो विजिट जगन्नाथ टेम्पल परे परे हबो टोटल 40 प्लाटून फोर्स अब 250 ऑफिसर्स एंटायर अरेंजमेंट रे विभिन्न जगह रे डिप्लॉय रहिबे प्रत्येक लोकेशन रो सुपरविजन एसपी रैंक रो ऑफिसर को डीआईजी अब डीआईजी सेंट्रल रेंज प्लस मु मध्य एटा को
सुपरवाइज करूँ सब अरेंजमेंट प्रॉपर अच्छे कल रफली यही टाइम प्रेसिडेंट रो अराइवल हम आपर गए जगन्नाथ मंदिर रो विजिट कोणार्क मंदिर रो विजिट और हल्ट हम यात्री निवास अल्प एंड देर आफ्टर डिपार्चर सर गोटे जिन सर्किट हाउस रहन रही सर्किट हाउस के सेफ हाउस भाव में से रखाई आइडेंटिफाई कर प्रत्येक लोकेशन रे सेफ हाउस रो अरेंजमेंट कराई फ्रॉम सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू सो से अनुसार ऑल दीज अरेंजमेंट्स हैव बीन जंगल रे निया लागिथिबा समय रे बा निया को आयत करबा समय रे वन विभाग कर्मचारी निया रे पड़ी मृत मयूरभंज जिला ठाकुरमुंडा रेंज जड़बिल गाँ निकट रे बा जंगल रे निया लागिथिबा बेले जंगल सुरक्षा दायित्व रे थिबा कर्मचारी निया रे पड़ी तंकर मृत्यु घटिछे एपरि दुखद घटना घटिछे ठाकुरमुंडा थाना अंतर्गत केन्दुजुआणी निकट जड़बिल गाँ निकट रे उक्त जंगल निकट रे नूतन चारा गछ लागिथिबा बेले सेठारे सुरक्षा दायित्व रे जड़बिल गाँर जदुमणि महांत नामक जैनिक व्यक्ति दायित्व रे थिले तेबे आज दिन 11टा बेले हठात से ही जंगल रे निया लागि जाइथिला निया को आयत करबा पई जाई निजे निया रे पड़ी मृत्युबरण करथिबा एक हृदय विदारक दृश्य वर्तमान सामना को आसिछु ते वर्तमान आम सहित ऑनलाइन रे जोडी होइछन्ति आम प्रतिनिधि बिंदुसार दास बिंदुसार बट पूरा घटना कौन थिला ये एकमात्र जी जंगल सुरक्षा दायित्व रे अधिकारी थिले ना आउ केउ माने थिले पूरा घटना से समय रे कौन थिला देखो ठाकुरमुंडा रेंज रो जड़बिल ग्राम रे जो नूतन भाव वन विभाग द्वारा प्लांटेसन या सुरक्षा दायित्व थिले आपंकर जदुणी महांत सेठी कई जन दुर्बृत निया लगे थे प्लांटेसन रे ये सुरक्षा दायित्व थिला बेलू ये निजे जाइवा चेस्टा कर झाँस पड़ जाइंट जो द्वारा कि मुक्ति पाई पारे नहीं जो द्वारा कि देह में निया लगे तेरे बिंदु सर जिते समय केते समय मान धरिकी निया लगी निया लगवा सांगे सांगे क्या जनई ना ना ये संपर्क में एने कि सूचना आसुच कि कारण जड़े जिते बिया लगी बर्तमान जानते राज्यर अनेक जंगल किभि निर्तमान अग्नि विपात घटुची जदि शुखिला गच पत्र थ्यापार संभावना रही ये अधिकारी जनक क्या संपर्क में जनई कि डाकि आयत्त करने कि निजे एका सब बाहरी देखो ये ठिका कर्मचारी हिसाब से वन सुरक्षा दायित्व देते कि केवल प्लाटेसन को जोगिया जो गच्छ पत्र निया लगी कई दुर्गत लगे थे जो द्वारा कि बहुत प्राणपण चेस्टा करते निजाई से सी आयत फसीगले जो द्वारा कि से क्या डाकि पारे जेहतु वन कर्मचारी मैंने दायित्व देते केवल से प्लाटेसन को जोगिया तेबे परिवार पक्षर वन विभाग कर्मचारी वर्तमान से स्थान में पहुंचले ना कौन अधिक प्रतिक्रिया वर्तमान आप हस्तगत हो वर्तमान सुधा तो केवल ग्रामवासी जो देखी ग्रामवासी सूचना अनुसार आम आज ग्रहण कर जनईचे कि वन विभाग कर्मचारी मैंने वर्तमान सुधा पहुंची पारि ना जो ग्रामवासी रही कौन कहते केते दिन धरी मैंने ये जंगल सुरक्षा दायित्व ठिका भाव में कम करुले घटना संपर्क में कहीं देखी कि प्रतिक्रिया आसुचे कि ना कई देखी ना जेहेतु किसी लोक से रास्त गला बेल देखे निया जलुला ये लोकटा लिभे चार फसी जाइए आउ उधार भी करें जो द्वारा कि निर झाशर ही सज्ञाहीन आई पड़ा और निया लगला बहुत बहुत धन्यवाद बिंदुसार आपण समस्त सूचना आपण शुणुते जिकि आम प्रतिनिधि बिंदुसार दास आमको निया लिभा समय जन जंगल सुरक्षा दायित्व में थी ठिका कर्मचारी निरे पड़ी मृत्यु होता नहीं अधिक सूचना देते ब्रह्मपुर चलित बर्ष हे माँ बुढ़ी ठाकुराणी द्विवार्षिक जात्रा प्रथम सात दिन धरी जात्रा होगा कोरोना स्थिति को देखी दिन बढ़ाई जापर आसंता का राति में स्थापन हो शुभखुंटी शुभखुंटी स्थापन पर केबेठ जात्रा हो सेने निष्पत्ति हो घट जात्रा हो किंतु कलाकुंज मानसिकधारी बेस बंद रही स्थिर होमा बुढ़ी ठाकुराणी जात्रा को नहीं समन्वय बैठक में निष्पत्ति बुढ़ी ठाकुराणी जात्रा मुख्य परिचालक दुर्गा प्रसाद देशी बेहरा ब्रह्मपुर उपजिलापाल बीएमसी कमिशनर ब्रह्मपुर विधायकों उपस्थित रही जात्रा स्थिर कर जी की देश बेहरा सीए और प्रशासनिक अधिकारी बस आपस गोटे कथबार्तार सुफल मिली
ଏବଂ ମାଆଙ୍କ ଯାତ୍ରା ସୁରୁଖୁରୁରେ ହେବ ଏବଂ କାଲି ଡେଟ୍ ଧାର୍ଯ୍ୟ କରାଯିବ। କାଲି ଯେହେତୁ ଶୁଭଖୁଣ୍ଟି ଆସୁଛି ଏବଂ କାଲି ପାରମ୍ପରିକ ରୀତି ଅନୁସାରେ କାଲି ଡେଟ୍ ଧାର୍ଯ୍ୟ କରାଯିବ ଏବଂ ମୋର ଆଶା ନିଶ୍ଚିତ ଭାବେ ଜନସାଧାରଣ ତାକୁ ସହଯୋଗ କରିବେ ଏବଂ ଆମେ କୋଭିଡ୍ ଲାଇନ୍କୁ ମାନି ଯାତ୍ରାକୁ ଯେଭଳି ସୁରୁଖୁରୁ କରିବା କାରଣ ଇଏ ହେଉଛି ଏକ ଅସମୟ ଆମ ପାଇଁ ଆସିଛି। ଲେଟର ବରହମପୁର ସମ୍ମାନୀୟ ବିଧାୟକ ବରହମପୁର ଏ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ନେଇକି ଆମର ଆଜି ମିଟିଂ ଯାତ୍ରା ବିଷୟ ମିଟିଂ ହୋଇଥିଲା। ଏଇଟା ନିଷ୍ପତ୍ତି ହୋଇଛି କି କୋଭିଡ୍ ଗାଇଡ୍ଲାଇନ୍ସ ଫଲୋ କରିକି ମା ଠାକୁରାଣୀଙ୍କର ଯାତ୍ରା ହେବ। 22 ତାରିଖ ଦିନ ମାନେ କାଲି ଆମର ଶୁଭଖୁଣ୍ଟି ସ୍ଥାପନା ହେବ ଅର୍ ପ୍ରଥମ ଥର ଯାତ୍ରାକୁ 7 ଦିନ ପାଇଁ ପରମିଶନ ଦିଆଯାଇଛି। ଆମର କୋଭିଡ୍ ସିଚୁଏସନ୍ ଦେଖିକି ସେତେବେଳେ ଯେଉଁ ଇଏ ରହୁଛି ସେ ତାକୁ ଦେଖିକି ଏକ୍ସଟେଣ୍ଡ କରିବା କି ନା ଏଇଟା ନିର୍ଣ୍ଣୟ ନିଆଯିବ। ପୁଣି ବିବାଦରେ ମନ୍ତ୍ରୀ ଅରୁଣ ସାହୁ, ମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କ ବିରୋଧରେ ସାଂଘାତିକ ଅଭିଯୋଗ ଆଣିଲେ ସରପଞ୍ଚ। ନୟାଗଡ଼ ଜିଲ୍ଲା ଲକ୍ଷ୍ମୀପ୍ରସାଦ ପଞ୍ଚାୟତର ଉନ୍ନତିମୂଳକ କାର୍ଯ୍ୟରେ ବାଧା ସୃଷ୍ଟି କରୁଛନ୍ତି ମନ୍ତ୍ରୀ, ଏଭଳି ଅଭିଯୋଗ ଆଣିଛନ୍ତି ଲକ୍ଷ୍ମୀପ୍ରସାଦ ସରପଞ୍ଚ ସୌମ୍ୟରଞ୍ଜନ ପ୍ରଧାନ। ମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କ ଚାପରେ ପଞ୍ଚାୟତର ଉନ୍ନତିମୂଳକ କାମରେ ବିଡିଓଙ୍କ ଜରିଆରେ ତାଙ୍କୁ ଏଭଳି ହଇରାଣ କରାଯାଉଥିବା ସେ କହିଛନ୍ତି। ପରେ ହତ୍ୟାକାଣ୍ଡ ମାମଲାରେ ଚର୍ଚ୍ଚାକୁ ଆସିଥିଲେ ଲକ୍ଷ୍ମୀପ୍ରସାଦ ସରପଞ୍ଚ ସୌମ୍ୟରଞ୍ଜନ ପ୍ରଧାନ। ହତ୍ୟା ଘଟଣାରେ ମନ୍ତ୍ରୀ ଅରୁଣ ସାହୁଙ୍କ ସମ୍ପୃକ୍ତି ଏବଂ ଅଙ୍ଗ ତସ୍କରୀ ନେଇ ସାଂଘାତିକ ଅଭିଯୋଗ ଆଣିଥିଲେ ସୌମ୍ୟ। ତେଣୁ ଜାଣିଶୁଣି ତାଙ୍କ ପଞ୍ଚାୟତରେ ବିଡିଓ ସମସ୍ତ କାମକୁ ବନ୍ଦ କରିଦେଇଥିବା କହିଛନ୍ତି ସୌମ୍ୟ। ଯେ ପଞ୍ଚାୟତରେ ଆଜି ଲକ୍ଷ୍ମୀପ୍ରସାଦ ଗ୍ରାମ ପଞ୍ଚାୟତରେ ଉନ୍ନତିମୂଳକ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଗୁଡ଼ିକ ଠପ୍ ହେବାର କାରଣ ହେଲା ଯେ ପୂର୍ବରୁ ମୁଁ ଭଏସ୍ ଯେଉଁ ରେଜ୍ କରି ଆସିଥିଲି ଯେ ମୋ ପଞ୍ଚାୟତରେ ପରି ବୋଲି ଛୋଟ ପିଲାଟାର ହତ୍ୟା କରାଯାଇଥିଲା, ସେଥିରେ ଆମର ଅରୁଣ କୁମାର ସାହୁ ଯେ ମନ୍ତ୍ରୀ ଅଛନ୍ତି ତାଙ୍କ ଉପରେ ମଧ୍ୟ ଅଙ୍ଗୁଳି ନିର୍ଦ୍ଦେଶ କରାଯାଇଥିଲା। ତେଣୁକରି ଅରୁଣ କୁମାର ସାହୁଙ୍କର ବିନା ଚାପରେ ଆଉ ବିନା ପ୍ରେସରରେ ଏଠି କୌଣସି କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ହୁଏ ନାହିଁ। ତେଣୁକରି କେଉଁଠି ନା କେଉଁଠି ତାଙ୍କର ପ୍ରେସର ଅଛି, ତାଙ୍କର ଆଦେଶ ଅଛି, ଯଦ୍ୱାରା କି ବିଡିଓ ଯେ ବର୍ତ୍ତମାନର ବିଡିଓ ମନୋଜ ପାତ୍ର ଅଛନ୍ତି ଆଉ ତାଙ୍କର ତାଙ୍କୁ ସହଯୋଗ କରୁଥିବା ତାଙ୍କର ଜେଇ ଆଉ ପଞ୍ଚାୟତ କାର୍ଯ୍ୟନିର୍ବାହୀ ଅଧିକାରୀ ଦୁଇ ଜଣ ଯାକ କୌଣସି ପ୍ରକାରରେ ମୋତେ ସହଯୋଗ କରୁନାହାନ୍ତି। ଦେଶରେ ଦିନକୁ ଦିନ ସଙ୍ଗୀନ ହେବାରେ ଲାଗିଛି କରୋନା ସଂକ୍ରମଣ। ପ୍ରତିଦିନ ସଂକ୍ରମିତଙ୍କ ସଂଖ୍ୟାରେ ବୃଦ୍ଧି ଘଟୁଥିବାରୁ ଲୋକଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ଭୟର ବାତାବରଣ ଦେଖାଦେଇଛି। ପୁଣି ଥରେ ଗୋଟିଏ ଦିନରେ କରୋନା ଆକ୍ରାନ୍ତ ସଂଖ୍ୟା 43,000 ଅତିକ୍ରମ କରିଛି। ଗତ 24 ଘଣ୍ଟାରେ ଦେଶରେ 43,846 ନୂଆ ସଂକ୍ରମିତ ଚିହ୍ନଟ ହୋଇଛନ୍ତି। ଏହାକୁ ମିଶାଇ ଦେଶରେ ମୋଟ ଆକ୍ରାନ୍ତଙ୍କ ସଂଖ୍ୟା 1,15,99,130 ବୃଦ୍ଧି ପାଇଛି। ସେହିପରି ଗତ 24 ଘଣ୍ଟାରେ 197 ଜଣ ସଂକ୍ରମିତ ପ୍ରାଣ ହରାଇଛନ୍ତି, ଫଳରେ ମୃତ୍ୟୁ ସଂଖ୍ୟା 1,69,755 ପହଞ୍ଚିଛି। 1,11,30,288 ଜଣ ସୁସ୍ଥ ହୋଇ ଘରକୁ ଫେରିଥିବା କେନ୍ଦ୍ର ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ମନ୍ତ୍ରଣାଳୟ ପକ୍ଷରୁ ସୂଚନା ରହିଛି। ସୁନାପାଲି ହତ୍ୟାକାଣ୍ଡ ଘଟଣାର ଅଭିଯୁକ୍ତକୁ ଗିରଫ ଦାବିରେ ଧନୁପାଲି ଥାନା ଘେରିଲେ ସ୍ଥାନୀୟ ବାସିନ୍ଦା। ଶନିବାର ବିଳମ୍ବିତ ରାତିରେ ସୁନାପାଲିର ଓରାମପଡ଼ା ଅଞ୍ଚଳରେ ଘଟିଥିଲା ଜଘନ୍ୟ କାଣ୍ଡ। ଗଣେଶ ଓରାମ ନାମକ ଜଣେ ଯୁବକଙ୍କୁ କିଛି ଦୁର୍ବୃତ୍ତ ଧାରୁଆ ଅସ୍ତ୍ରରେ ହାଣି ହତ୍ୟା କରିଥିଲେ। ଏଥିରେ ମୃତ ଯୁବକ ଜଣକ ବନ୍ଧୁ ମଧ୍ୟ ଗୁରୁତର ଆହତ ହୋଇ ବୁର୍ଲା ମେଡିକାଲରେ ଚିକିତ୍ସିତ ହେଉଛନ୍ତି। ଘଟଣାର ମୁଖ୍ୟ ଅଭିଯୁକ୍ତଙ୍କୁ ଗିରଫ କରିବା ଦାବିରେ ଆଜି ଅଞ୍ଚଳବାସୀ ସମ୍ବଲପୁର ଏସ୍ପିଙ୍କ କାର୍ଯ୍ୟାଳୟ ଘେରାଉ କରିବାକୁ ଯାଉଥିବା ବେଳେ ଭୂତାପଡ଼ା ଛକଠାରେ ପୋଲିସ ସ୍ଥାନୀୟ ଲୋକଙ୍କୁ ଅଟକାଇଥିଲା। ଏହି ସମୟରେ ପୋଲିସ ଅଞ୍ଚଳବାସୀଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ଧସ୍ତାଧସ୍ତି ପରିସ୍ଥିତି ସୃଷ୍ଟି ହୋଇଥିଲା। ଘଟଣାସ୍ଥଳରେ ସମ୍ବଲପୁର ଏସ୍ପି ବାତୁଲା ଗଙ୍ଗାଧର ପହଞ୍ଚି ମୁଖ୍ୟ ଅଭିଯୁକ୍ତକୁ ଗିରଫ କରିଥିବାର ସ୍ପଷ୍ଟୀକରଣ ଦେବା ପରେ ଉତ୍ତେଜନା ଥମିଥିଲା। ଜୟପୁର ସହରକୁ ସ୍ୱଚ୍ଛ କରିବା ପାଇଁ ଅଣ୍ଟା ଭିଡ଼ିଛି ପ୍ରଶାସନ। ସହରର 28 ୱାର୍ଡରେ ଏଭଳି ସ୍ୱଚ୍ଛତା ବଜାୟ ରଖିବା ପାଇଁ ଆରମ୍ଭ ହୋଇଛି ପ୍ରୟାସ। ଆଜି ସହରରେ ପ୍ରଶାସନ ତରଫରୁ ସକାଳ 6:00-9:00 ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଏକ ସ୍ୱଚ୍ଛତା କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଅନୁଷ୍ଠିତ ହୋଇଯାଇଛି। ସହରର ରାଜନଗରଠାରୁ ବସ୍ଷ୍ଟାଣ୍ଡ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଉଭୟ ପାର୍ଶ୍ୱ ଡ୍ରେନ୍ ସଫା କରାଯାଇଥିବା ବେଳେ କୋରାପୁଟ ପ୍ରକଳ୍ପ ନିର୍ଦ୍ଦେଶକ ଓ ଯୁବ ଉପଜିଲ୍ଲାପାଳ ନିଜେ ଅଳିଆ ସଫେଇ କରିବା ଦୃଶ୍ୟ ସାମ୍ନାକୁ ଆସିଛି। ଆଗାମୀ ଦିନରେ ସହରର ପ୍ରତି ଦୋକାନ ଓ ହୋଟେଲରେ ନିଜ ଦୋକାନର 5 ମିଟର ଦୂରରେ ଡମ୍ପ ରଖି ସେଥିରେ ଅଳିଆ ପକାଇବାକୁ ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ହୋଇଛି। ନିର୍ଦ୍ଦେଶର ଖିଲାପ କଲେ ଭରିବାକୁ ପଡ଼ିବ ଜରିମାନା। ଅନ୍ୟପଟେ ଆଜି ଅନେକ ଦୋକାନୀ ଓ ହୋଟେଲଠାରୁ ଜରିମାନା ମଧ୍ୟ ଆଦାୟ କରିଛନ୍ତି ଜୟପୁର ତହସିଲଦାର। ସ୍ୱଚ୍ଛତା ସାନିଟେସନ ଡ୍ରାଇଭ ମ୍ୟୁନିସିପାଲିଟି ଜୟପୁର ମ୍ୟୁନିସିପାଲିଟି ଏବେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ୱିକ୍ରେ 2-2 ୱାର୍ଡକୁ ଆମେ ଫୋକସ୍ କରୁଛୁ। ଟୋଟାଲ ଆମର 28 ୱାର୍ଡ ଅଛି, ତ 2 ୱାର୍ଡରେ ପୁରା ସାନିଟେସନ ଟିମ୍ ମୋବିଲାଇଜ ହୋଇକି ସେଠି A-Z କାମ କରିବେ। ଡ୍ରେନ୍ ସଫା ହେବ, ପ୍ରତ୍ୟେକ ଡ୍ରେନ୍ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଗଳିରୁ ଡ୍ରେନ୍ ସଫା ହେବ, ରୋଡ଼ ସଫା କରିବେ। ତା ସହିତ ରହିଲା ଆପଣ କନଷ୍ଟ୍ରକ୍ସନ ଡେମୋଲେସନ ୱେଷ୍ଟ ଯେଉଁ ସରକାର ବାରମ୍ବାର ଫୋକସ୍ କରୁଛି, ଯେଉଁ ଲୋକମାନେ ନିଜ ଘର ବନାଉଛନ୍ତି ରିପେୟାର କରୁଛନ୍ତି ସେମାନେ ବାହାରେ ଡମ୍ପ କରିଦିଅନ୍ତି, ତାକୁ ଆମେ ପେନାଲାଇଜ୍ କରୁଛୁ। ତାକୁ କନଷ୍ଟ୍ରକ୍ସନ ଡେମୋଲେସନ ୱେଷ୍ଟ
ତାକୁ ଗୋଟେ ତା'ର ସ୍ପେସିଫାଇଡ୍ ପେନ୍ ପଏଣ୍ଟ ମଧ୍ୟ ଆମେ ଡେଜିଗ୍ନେଟ୍ କରିଛୁ ଜୟପୁର ମ୍ୟୁନିସିପାଲିଟି ପାଇଁ, ସେଇଠି ସବୁ ଡମ୍ପ ରହିବ। ତ ଆଜି ଯେଉଁ ସଣ୍ଡେ ଥିଲା, ସଣ୍ଡେରେ ଆମେ ଗୋଟେ ସ୍ୱଚ୍ଛତା ର୍ୟାଲି କରିଥିଲୁ। ଏଇଟା କୌଣସି ମାରାଥନ୍ ନାହିଁ, ଜଷ୍ଟ ଖାଲି ଆୱେର୍ନେସ୍ କ୍ୟାମ୍ପେନ୍ ଟାଇପ୍ର ହୋଇଥିଲା। ଯାହାଦ୍ୱାରା ଆମେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଲାଇନ୍ ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟ ଯେଉଁ ଅଛନ୍ତି ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଆମେ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ କରୁଛୁ, ସେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ୱିକ୍ରେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ମାସରେ ଥରେ ଥରେ ଶ୍ରମଦାନ କରନ୍ତୁ। ଚାନ୍ଦବାଲି ଗୋଷ୍ଠୀ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ କେନ୍ଦ୍ରରେ 5.5 କୋଟି ବ୍ୟବରାଦରେ ନୂତନ ଗୃହର ଶିଳାନ୍ୟାସ କରିଛନ୍ତି ଭଦ୍ରକ ସାଂସଦ ମଞ୍ଜୁଲତା ମଣ୍ଡଳ, ଚାନ୍ଦବାଲି ବିଧାୟକ ବ୍ୟାମକସ ରାୟ। ଚାନ୍ଦବାଲି ମେଡିକାଲ ଗୃହ ସ୍ୱାଧୀନତା ପୂର୍ବରୁ ତିଆରି ହୋଇଥିଲା। ମେଡିକାଲ ଗୃହ ବହୁ ପୁରୁଣା ହୋଇଥିବାରୁ ରୋଗୀ ସେବାର ବ୍ୟାଘାତ ସୃଷ୍ଟି କରିବା ସହ ଅନେକ ସମୟରେ ମେଡିକାଲ ଛାତରୁ ଅତଡ଼ା ଖସିବାରୁ ରୋଗୀ ଭୟଭୀତ ହୋଇପଡ଼ୁଥିଲେ। ସ୍ଥାନୀୟବାସୀଙ୍କ ସ୍ୱାର୍ଥକୁ ଦୃଷ୍ଟିରେ ରଖି ଆଜି ବିଧାୟକ ଏହାର ରୂପରେଖ ପରିବର୍ତ୍ତନ କରିବା ସହ ଏକ ନୂତନ ଉନ୍ନତମାନର ମେଡିକାଲ ପ୍ରତିଷ୍ଠା ପାଇଁ 5.5 କୋଟି ଟଙ୍କାରେ ବ୍ୟୟ ଅଟକଳର ନୂତନ ଗୃହ ପାଇଁ ଶିଳାନ୍ୟାସ କରିଥିଲେ। ଦେଖନ୍ତୁ, ଚାନ୍ଦବାଲିରେ ଯେଉଁ CSC ବିଲ୍ଡିଂ ଥିଲା ସେଇଟା ଆଜବେଷ୍ଟସ୍ ଘର ଥିଲା, ଏବଂ ଆମେ ଏଥିପାଇଁ ଦୃଷ୍ଟି ଦେବା ପାଇଁ ମାନ୍ୟବର ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ନବୀନ ପଟ୍ଟନାୟକ ମହୋଦୟଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ କରିଥିଲୁ, ଏବଂ ଆଜି ସେ 5.5 କୋଟି ଟଙ୍କା ଦେଇଛନ୍ତି ଚାନ୍ଦବାଲିର ନୂଆ ବିଲ୍ଡିଂ ପାଇଁ। ସେଥିପାଇଁ ଟେଣ୍ଡର ସରିଯାଇଛି ଏବଂ କାମ ଆଜିଠାରୁ ଆରମ୍ଭ ହେବ। ତେଣୁ ଚାନ୍ଦବାଲିର ଯେଉଁ ଦୁଃଖ ଦୁର୍ଦ୍ଦଶା ଥିଲା, ଲୋକମାନେ ହଇରାଣ ହେଉଥିଲେ, ଚାନ୍ଦବାଲି CSCର ଯେଉଁ ପ୍ରକାର ଅବ୍ୟବସ୍ଥା ଥିଲା, ଏବଂ ବିଶେଷ କରିକି ଟଏଲେଟ୍ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ଠୁ ଆରମ୍ଭ କରିକି ପେସେଣ୍ଟମାନଙ୍କର ରହିବା ସୁବିଧାଠୁ ଆରମ୍ଭ କରିକି ଆଟେଣ୍ଡାଣ୍ଟମାନଙ୍କର ପାଇଁ ସୁବିଧା ନଥିଲା। ମୁଁ ଆଶା କରୁଛି ଏଇ ନୂତନ ବିଲ୍ଡିଂ 5.5 କୋଟି ଟଙ୍କା ବ୍ୟୟରେ ଯେଉଁ କରାଯାଉଛି, 4 ମହଲା ବିଶିଷ୍ଟ ବିଲ୍ଡିଂ ହେଉଛି, ଏବଂ ଏଥିରେ ସମସ୍ତ ପ୍ରକାର ଅତ୍ୟାଧୁନିକ ସୁବିଧା ସୁଯୋଗ ରହିଛି, ଏବଂ ଚାନ୍ଦବାଲିବାସୀଙ୍କର ଯେଉଁ ଆଶା ଆକାଂକ୍ଷା ଥିଲା ସେଇଟା ପୂରଣ ହୋଇଥିବାରୁ ମୁଁ ମାନ୍ୟବର ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ନବୀନ ପଟ୍ଟନାୟକ ମହୋଦୟଙ୍କୁ ଗଭୀର କୃତଜ୍ଞତା ଜ୍ଞାପନ କରୁଛି। ସମସ୍ତ ବୁଲେଟିନ୍ କୁ ଏଠି ରଖୁଛୁ, ନମସ୍କାର।